जब 2007 अमरकंटक की उस रात्रि की घटना में आचार्य भगवान को तेजी से बुखार आ रहा था और शिष्यों ने सोचा था कि आज हम सोएंगे आचार्य भगवान के पास में, तो आचार्य जी ने कहा नहीं, कोई आवश्यकता नहीं है, मेरे पास किसी को भी नहीं सोना है, मेरा आदेश है। अब क्या करे? पूज्य निर्यापक श्रमण श्री योग सागर जी महाराज ने सोचा आचार्य भगवान तो ना कह रहे हैं तो कोई शिष्य तो नहीं सो सकता, लेकिन एक कटनी का भाई था विकी नाम का, जो कि कमंडल में पानी भरता था। उनसे पूज्य महाराज श्री ने कहा देखो भाई, तुम एक काम करना, जब आचार्य भगवान सो जाए ना तब धीरे से चुपके से उन्हीं के तख्त के नीचे जाके सो जाना। व्यक्ति वहाँ पर रात्रि में चुपके से दुबक करके सो गया, लेकिन उसे नींद नहीं आ रही थी। बड़ा अजूबा सा लग रहा था, नींद तो जैसे उसकी आंखों से नदारद ही हो गई थी। क्या करूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तब उसने अचानक अपने कानों से सुना कि यहाँ तो नृत्य की आवाज आ रही है, घुंघरुओं की आवाज आ रही है, कोई घुंघरू पैरों में बांधे हुए हैं और नृत्य कर रहा है। उसने अपना मुंह बाहर निकाल करके देखना चाहा, लेकिन उसे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, मात्र घुंघरुओं की आवाज आ रही है। ऐसी स्थिति में वो समझ नहीं पाया कि आखिर ये आवाज आ कहाँ से रही है, लेकिन ये बात तो तय है कमरे में ही आवाज है, पर दिखाई क्यों नहीं दे रहा कोई भी। लगभग अब 12 बज गए। उसने धीरे से अपनी घड़ी में देख लिया 12 बजे हैं और आचार्य जी के अंदर से आवाज आ रही है, मतलब किसी को कुछ मना कह रहे हैं, कुछ तो कह रहे हैं, बोल तो सकते नहीं क्योंकि मौन है, लेकिन वहाँ मौन से ही संकेत दे रहे हैं कि मत करो, मना कह रहे हैं। पर ये है कौन यहाँ पर? कोई तो दिखाई नहीं दे रहा है। उसने चारों तरफ देख लिया लेकिन उसे कुछ भी दिखाई नहीं दिया। अब तो ये पहली बहुत ही अबूझ सी हो गई, क्या बात है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। इतने में ही उसने क्या देखा, वहाँ पर एक दीपक ऐसे ऐसे बस ऐसे घूम रहा है, दीपक दिखाई दे रहा है, लेकिन किसके हाथ में है, कौन है, वो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। वो तो बिल्कुल चुपचाप ऐसा पड़ा रहा और सवेरा हो गया। जब सवेरा हो गया तब वो तो सीधा ऐसे भागा कि आचार्य भगवान को पता ही न चले, ऐसा दुबक करके भागा, देखते देखते कहीं देख न ले आचार्य भगवान हमें। और आचार्य भगवान तो 2:30 बजे से बैठ करके सामयिक में लीन थे। ऐसा होता है, आचार्य भगवान जहाँ पर भी रहते हैं वहाँ ऐसी आवाजें आती है। तो सच ये है कि जिनके भीतर में ज्ञान का दिया जलता रहता है, सब में ज्ञान का, उनके पास में बड़े बड़े देवी देवता और कई कई ऐसी शक्तियां उनके पास में आती हैं, उनकी भक्ति करने के लिए तरसती हैं। क्योंकि दिन में मनुष्य करते हैं तो रात में देवी देवता लोग उनकी भक्ति करने के लिए आते हैं।